हे गाइस, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त और इस चैनल का होस्ट आयुष और आप देख रहे हैं टिंकल पंद्या। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं ना तो जल्द से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। हम डेली ऐसे वीडियोस अपलोड करते रहते हैं। तो दोस्तों, आज का टॉपिक है Honor V20 के स्पेक्स, डिज़ाइन और उसका प्राइस एंड रिलीज डेट। इसी के बारे में आज हम लोग बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा। आज Honor V20 के बारे में पता चल जाएगा। बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है गाइस। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, आपको पता होगा Honor ने चाइना में Honor V20 नाम से एक स्मार्टफोन लॉन्च कर दिया है। जिसका डिज़ाइन के बारे में बात करें तो उसका डिज़ाइन बेजलेस है लगभग, बस थोड़ा सा होल पंच है, उसमें सेल्फी कैमरा है। तो गाइस, इसका जो डिज़ाइन है ना वो बिल्कुल होवर नोवा 4 की तरह पंच है। आप लोग देखा होगा होवर नोवा 4 पर पंच थोड़ा सा सिर्फ सेल्फी कैमरा है। और गाइस, उसका जो बैक का डिज़ाइन है वो एकदम से क्लासिक लुक देता है, एकदम वो जो एकदम प्रीमियम बना देता है डिवाइस को। तो यार, उसमें होता क्या है, जैसे कि आप लोग देखे हो Mate 24 में क्लासिक एकदम बैक फिनिश, एकदम मिरर लाइक फिनिश आता है। सेम टू सेम हुआवे V20 में आएगा। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो दोस्तों, अब बात करते हैं उसके कैमरा की। दोस्तों, कैमरा की बात करते हैं तो इसका जो कैमरा होने वाला है ना वो एक रियर कैमरा 48 मेगापिक्सल का होगा, जो कि सोनी का होगा। और दोस्तों, इसका जो अपर्चर है वो f1.8 रहेगा। और दोस्तों, और सेकंड दो कैमरा रहेंगे। तो गाइस, सेकंड रहेगा डुअल कैमरा सेकंड में, उसका जो मेगापिक्सल है ना वो 12 मेगापिक्सल रहेगा। ऑफकोर्स वो डेप्थ के लिए रहेगा। तो गाइस, ये डेप्थ के लिए रहेगा। और जो कैमरा है ना वो हॉरिजॉन्टल लाइन में रहेगा। और गाइस, इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर रहेगा एंड डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर डिस्प्ले में लाइक Vivo V11 Pro। तो गाइस, जो सेल्फी कैमरा रहेगा वो रहेगा 25 मेगापिक्सल का। अपर्चर रहेगा f2.0। और उसके बाद इसमें बहुत सारे अलग अलग नए नए फंक्शन रहेंगे, जैसा कि फेस रिकॉग्निशन और करेगा एआई फंक्शन रहेगा। उसके बाद फिर बहुत अच्छा टेक्नोलॉजी ला रहा है Honor। आप लोग जानते हो Honor इस प्रीमियम लुक में अच्छा डिवाइस ला रहा है प्रीमियम कैटेगरी में। तो गाइस, अब बात करते हैं इसकी स्क्रीन टू बॉडी रेशियो। इसकी स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 91.2% है, जो कि बहुत ही इम्प्रेसिव है गाइस। और गाइस, जो इसका एक डिस्प्ले है ना वो 6.4 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है। उसमें डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है गाइस। गाइस, अब बात करते हैं हम इसके लॉन्च डेट और इसका क्या होगा प्राइस। तो गाइस, पहले हम लोग बात करेंगे लॉन्च डेट। हालांकि गाइस, ये अभी कुछ दिन हुआ चाइना में लॉन्च हो गया गाइस। तो गाइस, हम लोग को उम्मीद है कि ये 22 जनवरी को पेरिस में लॉन्च होगा, जो कि ग्लोबली लॉन्च होगा। हम लोग को उम्मीद है ये इंडिया में भी उसी दिन लॉन्च हो जाएगा 22 जनवरी को 2019। तो गाइस, उसके बाद फिर अब बात करते हैं इसकी प्राइस की। तो गाइस, मैं आपको बता दूं ये 25 युआन में चाइना में लॉन्च हुआ था। तो इसका जो प्राइस होने वाला है ये होगा लगभग 30 से 35 हज़ार रुपये इंडियन रुपीज़ में। तो गाइस, अब बात करते हैं इसके कितने वेरिएंट्स आएंगे। तो गाइस, इसमें 2 वेरिएंट्स आएंगे। फर्स्ट रहेगा 6 GB रैम और 128 GB स्टोरेज। और सेकंड रहेगा 8 GB रैम एंड 256 GB स्टोरेज। तो गाइस, जो 6 GB रैम और 128 GB स्टोरेज रहेगा उसका प्राइस रहेगा 30,400 रुपये लगभग एक्सपेक्टेड प्राइस है। और जो ये 8 GB रैम और 256 GB स्टोरेज रहेगा उसका प्राइस 35,000 रुपये रहेगा। तो गाइस, ये रही हमारी आज की वीडियो। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर करिएगा। और मैं चैनल पे नया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। हम डेली ऐसे वीडियोस अपलोड करते हैं। तो गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।